हेलो गाइस, आज हम अर्जुन का पेड़ उगा रहे हैं। उसलिए हमारे डैडी यानी कि मेरे डैडी गड्ढा खोद रहे हैं। देखिए कैसे एक किसान मेहनत करता है। ऐसे ही हमें फल वगैरह नहीं मिलता है। यहाँ पे गांव में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। नेचर एक ऐसी चीज़ है जो इंसान ने नहीं बनाई, और उसके लिए किसान कितनी मेहनत करते हैं। ये देखिए अर्जुन का पेड़ कहाँ एक सैपलिंग होता है और कहाँ वो ट्री में बदल जाता है। उसके लिए हम बहुत मेहनत से गड्ढा खोद रहे हैं। अब इसमें से निकलेगा।